गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो अभी देखिए मैं क्या कर रही हूँ, महुआ का खीर बनाएंगे। अभी ठंड चल रहा है तो बच्चे लोग बोल रहे हैं महुआ का खीर बनाओ, तो गेहूं आटे से बनाएंगे तो उसका तैयारी कर रही हूँ। तो देखिए इसका तैयारी में लगे हुए हूँ। तो आप लोग को अगर महुआ और गेहूं आटे का खीर का रेसिपी देखना होगा तो मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। हम अभी बनाएंगे और चैनल पर देंगे। खीर बहुत हेल्दी और टेस्टी खीर बनेगा महुए का। लेंगे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। तो देख बनेगा चावल की तरह, तो सभी चावल की तरह बना रहे हैं। तो गेहूं का आटा ही में खीर बनेगा।